क्या आपको पता है कि विकास नगर में यह खूबसूरत जगह कहाँ पर है? तो ले चलती हूँ मैं आज आपको इस खूबसूरत जगह पर। तो आइए, यहाँ पर जो खूबसूरत जगह है उसका नाम है रिवर व्यू पॉइंट, और यहाँ पर नहाने के लिए स्विमिंग पूल है और फोटो खिंचवाने के लिए प्यारा सा गार्डन भी है, और लंच के लिए बहुत अच्छा है। और यहाँ पर पार्टी वगैरह के लिए ग्रुप में आते हैं लोग, कपल्स लोग भी आते हैं। यहाँ से जो है रिवर का बहुत प्यारा व्यू दिखता है, इसलिए इन्होंने इसका नाम रिवर व्यू पॉइंट रखा है। मैं अपने दोस्तों के साथ यहाँ पर पार्टी करने गई थी, और आइए आप लोग भी यहाँ का आनंद लीजिएगा। धन्यवाद। हुस्न तेरा तौबा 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 तौबा